तो आज की इस वीडियो में हम रिपेयर करेंगे ये क्यूब स्पीकर एम्पलीफायर। और इस स्पीकर एम्पलीफायर में जो प्रॉब्लम है वो लो साउंड को लेकर आ रही है। पहले इसमें जो लो साउंड की प्रॉब्लम है वो मैं आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर पहले मैं इसका पावर ऑन कर लेता हूँ। तो आप देखिए यहाँ पर पावर ऑन हो चुका है और इसको पहले मैं अपने फ़ोन से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये फ़ोन से कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर पहले मैं कोई एक साउंड प्ले कर लेता हूँ। तो अब आप यहाँ पर सुनिए, जो साउंड है साउंड काफ़ी लो आ रहा है। आप देखिए यहाँ पर इसके जो सारे वॉल्यूम्स हैं ये मैंने यहाँ पर इनको फुल करके रखा हुआ है। आप देखिए यहाँ पर इसका ये जो MP3 वाला जो वॉल्यूम है इसको भी फुल किया हुआ है और इसके बाद इसका जो बेस और ट्रेवल है इसको भी मैंने फुल किया हुआ है, बट इसमें काफ़ी लो साउंड आ रहा है। आप सुनिए यहाँ पर। तो इस एम्पलीफायर में क्या फॉल्ट है और इसे हम किस तरह से रिपेयर कर पाएंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल कॉल पर सेट कर लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल सकें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहले इस एम्पलीफायर को ऑफ कर लेते हैं और इसके बाद मैं इसे ओपन कर लेता हूँ पहले। तो आप देखिए इसमें जो पैचेस हैं वो लगे हुए हैं, तो सारे पेचेस हमको ओपन करने होंगे। अब इसके बाद इसका जो टॉप वाला पैनल है इसको भी हमें ओपन करना होगा। चलिए ये भी हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसके सारे पेचेस मैंने ओपन कर लिए हैं। अब देखिए इसको मैं पूरा पहले ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों इसे मैंने ओपन कर लिया है, इस एम्पलीफायर को। तो सबसे पहले इस एम्पलीफायर में जो हमें चेक करने वाली जो चीज़ है वो है इसका स्पीकर। पहले हम स्पीकर से शुरुआत करेंगे इसकी टेस्टिंग की और फिर इसके बाद इसकी जो आईसी है आईसी पर वोल्टेज चेक करेंगे, वोल्टेज प्रॉपर आ रही है या नहीं। तो बने रहिएगा आप वीडियो में। तो स्पीकर को हम किस तरह से चेक करेंगे पहले वो आप देख लीजिए। देखिए दोस्तों, स्पीकर को चेक करने के लिए आप इस तरह का जो कंटिन्यूटी टेस्टर है इसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए स्पीकर में आपको एक हल्की सी खरखराहट की साउंड सुनाई देगी। देखिए मैं यहाँ पर जो माइक है माइक को पास कर लेता हूँ ताकि आपको क्लियर समझ आ सके। तो जो स्पीकर है हमारा ये ठीक है एकदम, देखिए। और यदि आपके पास इस तरह का कंटिन्यूटी टेस्टर नहीं है तो उस कंडीशन में आप इस स्पीकर को किस तरह से टेस्टिंग करेंगे वो भी आप देख लीजिए। अब दोस्तों विदाउट कंटिन्यूटी टेस्टर के हम इस स्पीकर को किस तरह से चेक करेंगे। तो यहाँ देखिए आपके पास सेल होना चाहिए और आपको एक वायर का टुकड़ा ले लेना है। तो सिंपली इसको चेक करने के लिए इसका एक नेगेटिव पॉइंट पर इस वायर को कनेक्ट करना है और एक पॉइंट आपको स्पीकर का सेल का जो प्लस वाला पॉइंट है स्पीकर के एक टर्मिनल पर रखना है और दूसरा इस पर रखना है। तो देखिए, तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से भी जो स्पीकर है वो आप चेक कर पाएंगे। ये देखिए, तो जो दूसरा तरीका है वो आप सेल की हेल्प से भी इस स्पीकर को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो स्पीकर है स्पीकर हमारा एकदम ओके है, स्पीकर में कहीं भी कोई भी फॉल्ट नहीं है। अब यहाँ पर इसकी ये जो आईसी है आईसी पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। इसके लिए हमें यहाँ पर आप देखिए ये जो सर्किट है इस सर्किट को यहाँ पर पहले ओपन करना होगा। तो यहाँ पर इनने जो हीट सिंक इसमें दी हुई है वो इसकी बॉडी पर ही दी हुई है, तो हीट सिंक अलग से इन्होंने नहीं लगाई हुई है। तो चलिए पहले मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए दोस्तों, इसकी ये जो आईसी वाली जो सर्किट है इसको हमने ओपन कर लिया है। इसको फ़िलहाल मैं यहाँ पर पलट लेता हूँ ताकि मैं आपको ठीक से समझा सकूँ। तो चलिए इसको ऑन कर लेते हैं।
तो देखिए मैंने इसे ऑन कर लिया है। फ़ोन से कनेक्ट कर लेता हूँ डबल से। और अब यहाँ पर दोस्तों इसकी जो आउटपुट वाली पिन्स हैं इन पर हमें वोल्टेज चेक करनी होगी। तो चलिए वोल्टेज हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए आप देखिए दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि पिन की लूजिंग की वजह से भी इस टाइप की प्रॉब्लम आती है। तो हम इसमें क्या करते हैं, पहले इसमें दोबारा से इन पिन पर सोल्डरिंग लगा लेते हैं। हो सकता है कहीं लूजिंग के वजह से इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही हो। यदि ये नहीं होता है तो फिर इसके बाद इस आईसी को हम रिप्लेस करेंगे और साथ में इसका जो नंबर है वो भी मैं आपको आगे बताऊँगा। तो पहले इसको ऑफ कर लेता हूँ मैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो पिन्स हैं, पिन्स पर पहले हम सोल्डरिंग लगा के देख लेते हैं। यदि कहीं कोई लूजिंग होगी तो इसमें जो साउंड है, साउंड ठीक आने लगेगा। तो यहाँ देखिए जो सारी पिन है, पिन्स पर मैंने सोल्डरिंग लगा दिया है काफ़ी बढ़िया तरीके से। और अब इसको एक बार और ऑन करके देख लेता हूँ मैं। Bluetooth mode here. तो अभी भी देखिए आप जो साउंड है, साउंड यहाँ पर ठीक से नहीं आ रहा है। तो अब दोस्तों इस कंडीशन में हमें क्या करना है, इसकी जो आईसी है, आईसी यहाँ पर पूरी रिप्लेस करके देख लेना है अब हमें। तो चलिए आईसी को रिप्लेस कर लेते हैं अब हम। और इसमें जो आईसी लगी हुई है उसका नंबर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो आईसी है, आईसी का नंबर है दोस्तों 4440। ये देखिए आप, यदि आपको ठीक से दिखाई दे तो ये देखिए, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर 4440 4440 आईसी है। तो चलिए इसको रिप्लेस कर लेते हैं अब हम। पहले इसकी आईसी रिमूव करेंगे। तो यहाँ पर जो आईसी है, आईसी को मैंने डिसोल्ड कर लिया है। चलिए अब मैं इसको यहाँ से पहले निकाल लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये रही इसकी आईसी जिसका नंबर है 4440। ये आईसी है तो इसको अब हम रिप्लेस कर देते हैं पहले। तो इस ख़राब वाली आईसी को मैं यहाँ रख देता हूँ। और इसके बाद दोस्तों हम यहाँ देखिए मेरे पास ये दूसरी फ्रेश 4440 आईसी है। तो इसको अब हम लगाने वाले हैं। तो यहाँ पर आईसी जो है वो मैंने लगा दी है। चलिए अब इसको सोल्डिंग कर देते हैं पहले। तो दोस्तों यहाँ पर जो आईसी है, आईसी को हमने रिप्लेस कर दिया है। चलिए अब इसको एक बार ऑन करके देख लेते हैं। ब्लूटूथ मोड। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जो साउंड है, साउंड भी काफ़ी तेज़ हो गया है। चलिए इसको मैं यहाँ पर साउंड टेस्ट कर लेता हूँ। देखिए आप यहाँ पर, ये देखिए दोस्तों, और अब इस पर जो वोल्टेज है वो भी हम चेक कर लेते हैं। देखिए आप, देखिए अब यहाँ पर आप जो आउटपुट वाली जो पिन है इस पर जो वोल्टेज है वो ठीक आने लगी है। ये देखिए, और ऑडियो भी यहाँ पर तेज़ आने लगा है। ये आप देखिए, देखिए
यहाँ पर ऑडियो भी तेज़ आने लगा है। अब दोस्तों इसमें एक प्रॉब्लम और आ रही है, इसका ये जो स्विच है यहाँ पर, ये देखिए ये USB वाला, ये स्विच भी ख़राब होने की वजह से जो ऑडियो है ये कम ज़्यादा होने लगता है। ये देखिए, तो इस स्विच को भी हमें ठीक करना होगा। तो पहले इसको ऑफ़ कर लेते हैं हम। तो इस स्विच को ठीक करने के लिए दोस्तों हमें इसे पेट्रोल से क्लीन करना है। पेट्रोल इस स्विच के अंदर डाल देना है, ताकि इसमें जो अंदर की जो पिन्स हैं, पिन्स पर यदि कुछ पिन पर कार्बन वगैरह लग जाने की वजह से ये जो स्विच है ये ठीक से वर्क नहीं कर पाता। तो इसमें हम डाल देते हैं पेट्रोल। देखिए अब ये जो स्विच है, स्विच भी वर्क करने लगेगा अच्छे से। और इस स्विच को मैं ऊपर से भी क्लीन कर देता हूँ, इसकी जो पिन्स हैं इस पर देखिए। तो पहले इसकी प्रॉपर फिटिंग कर देते हैं हम। देखिए मैंने, चलिए इसको पूरा यहाँ से फिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर इसके जो पेचेस हैं ये पहले फिट कर देता हूँ मैं सारे। तो चलिए दोस्तों अब इसकी जो टेस्टिंग है वो हम कर लेते हैं। यहाँ पर जो स्विच है, स्विच को भी मैंने ठीक कर दिया है। तो पहले मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। देखिए ऑन हो गया है और यहाँ पर कनेक्ट भी हो गया है मेरे फ़ोन से। चलिए यहाँ पर म्यूज़िक प्ले कर लेते हैं। तो अब देखिए इसका जो साउंड है वो काफ़ी बढ़िया आने लगा है। ये देखिए तो इस तरह से हमने दोस्तों ये जो क्यूब का स्पीकर एम्पलीफायर था इसे रिपेयर कर लिया है। तो इस एम्पलीफायर में जो प्रॉब्लम थी वो दोस्तों इसकी ये जो 4440 आईसी थी ये ख़राब होने की वजह से लो साउंड आ रहा था। और साथ में इसका ये जो ऑडियो वाला जो स्विच था जो कि माइक और USB से कनेक्ट होता है, तो ये स्विच भी प्रॉब्लम कर रहा था। यदि आपके एम्पलीफायर में भी कभी इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम आए लो साउंड की, तो पहले आप इस आईसी पर वोल्टेज चेक करें। वोल्टेज चेक करने के साथ इस पर ऑडियो भी चेक करें। इस पर ज़्यादा लोड पड़ जाता है तो इस वजह से ये जो आईसी है ये ख़राब हो जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको जो जानकारी पसंद आई होगी। रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। थैंक यू।